क्या आपको पता है दोस्तों, दुनिया का सबसे बड़ा इंजन कौन सा है जिसमें इतना पावर होता है कि वो 1,10,000 हॉर्स पावर की शक्ति पैदा कर सकता है। ये इंजन इतना बड़ा होता है कि ये सिर्फ 1 घंटे में 13,000 लीटर डीजल खपत करता है। तो आखिर इतना बड़ा इंजन किस काम में आता है, चलिए जानते हैं दोस्तों। इस इंजन का नाम वॉटसेला सोल्जर है। ये इंजन 3 मंजिला इमारत जितना ऊंचा है और इसकी लंबाई 26 मीटर होती है। इस तरह के इंजन का इस्तेमाल बड़े बड़े कार्गो शिप्स और ऑयल टैंकर शिप्स को चलाने के लिए किया जाता है। जहाज को 100 किलोमीटर चलाने पर यह इंजन 1 लाख लीटर डीजल पी जाता है। इतना बड़ा और पावरफुल इंजन न सिर्फ भारी डीजल खपत करता है, बल्कि इसे चलाने के लिए हजारों किलोवाट की बिजली